कौन है अंकुश इसे मैं भी नहीं पहचानता हूँ, पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रही है उस तृषा उस वेदना को जानता हूँ। आग है कोई नहीं जो शांत होती और खुलकर खेलने से भी निरंतर भागती हैं। रूप का रसमय निमंत्रण या कि मेरे ही रुधिर की वहनी मुझको शांति से जीने न देती। हर घड़ी कहती उठो, इस चंद्रमा को हाथ से धर कर निचोरो, पान कर लो यह सुधा मैं शांत होंगी, अब नहीं आगे कभी उद्भ्रांत होंगी। किंतु रस के पात्र पर ज्यों ही लगाता हूँ अधर को, घूंट या दो घूंट पीते ही न जाने किस अतल से नाद यह आता। अभी तक भी न समझा, दृष्टि का जो पेय है वह रक्त का भोजन नहीं है। रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं है। टूट गिरती हैं उमंगे, बाहुओं का पाश हो जाता शिथिल है। अप्रतिभ मैं फिर उसी दुर्गम जलधि में डूब जाता, फिर वही उद्विग्न चिंतन, फिर वही परीक्षा चिरंतन। रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं तो और क्या है, स्नेह का सौंदर्य को उपहार, रस चुंबन नहीं तो और क्या है। रक्त की उत्तम लहरों की परिधि के पार कोई सत्य हो तो चाहता हूँ भेद उसका जान लूं। पथ हो सौंदर्य की आराधना का व्योम में, यदि शून्य की उस रेख को पहचान लूं। पर जहाँ तक भी उड़ूं इस प्रश्न का उत्तर नहीं है। मृत्यु महदाकाश में ठहरे कहाँ पर, शून्य है सब और नीचे भी नहीं संतोष। मिट्टी के हृदय से दूर होता ही कभी अंबर नहीं है। इस व्यथा को झेलता आकाश की निसीमता में, घूमता फिरता विकल विभ्रांत पर कुछ भी न पाता। प्रश्न को कढ़ता गगन की शून्यता में गूंज कर सब ओर मेरे ही श्रवण में लौट आता। और इतने में मही का गान फिर पड़ता सुनाई, हम वही जग हैं जहाँ पर फूल खिलते हैं। दूब शैया हमारे देवता की, पुष्प के वे कुंज मंदिर हैं, जहाँ शीतल हरित एकांत मंडप में प्रकृति के कंटकित युवती युवक स्वच्छंद मिलते हैं। इन कपोलों की ललाई देखते हो और अधरों की हंसी यह कुंदसी जूही कलीसी, और गौर चंपक यष्टि सी यह देह सलथ पुष्प भरण से, स्वर्ण की प्रतिमा कला के स्वप्न सांचे में ढली सी। यह तुम्हारी कल्पना है प्यार कर लो, रूपसी नारी प्रकृति का चित्र है सबसे मनोहर। ओ गगनचारी यहाँ मधुमास छाया है, भूमि पर उतारो कमल कपूर कुमकुम से कुटज से, इस अतुल सौंदर्य का श्रृंगार कर लो। गीत आता है मही से या कि मेरे ही रुधिर का राग, यह उठता गगन में। बुलबुलों सी फूटने लगती मधुर स्मृतियाँ हृदय में। याद आता है मदिर उल्लास में फूला हुआ वन, याद आते हैं तरंगित अंग के रोमांच कंपन। स्वर्ण वर्णा वल्लरी में फूल से खिलते हुए मुख, याद आता है निशा के ज्वार में उन्माद का सुख। कामनाएं प्राण को हिलकोरती हैं, चुंबनों के चिन्ह जग पड़ते त्वचा में, फिर किसी का स्पर्श पाने को तृषा चित्कार करती। मैं न रुक पाता कहीं, फिर लौट आता हूँ पिपासित, शून्य से साकार सुषमा के भुवन में। युद्ध से भागे हुए उस वेदना विह्वल युवक सा, जो कहीं रुकता नहीं बेचैन जा गिरता अकुंठित तीर सा सीधे प्रिया की गोद में। चूमता हूँ दूब को, जल को, प्रसूनों पल्लवों को, वल्लरी को बाह भर उर से लगाता हूँ। बालकों सा मैं तुम्हारे वक्ष में मुंह को छिपाकर नींद की निस्तब्धता में डूब जाता हूँ। नींद जल का स्रोत है, छाया सघन है, नींद श्यामल मेघ है, शीतल पवन है। किंतु जगकर देखता हूँ कामनाएं वर्तिका सी बल रही हैं। जिस तरह पहले पिपासा से विकल थीं, प्यास से आकुल अभी भी जल रही हैं। रात भर मानो उन्हें दीपक सदृश जलना पड़ा हो, नींद में मानो किसी मरुदेश में चलना पड़ा हो। फिर क्षुधित कोई अतिथि आवाज देता,
फिर अधर पुट खोजने लगते धर को, कामना छूकर त्वचा को फिर जगाती है। रेंगने लगते सहस्रों सांप सोने के रुधिर में, चेतना रस की लहर में डूब जाती है। और तबता सहस न जाने ध्यान खो जाता कहाँ पर, सत्य ही रहता नहीं यह ज्ञान। तुम कविता कुसुम या कामिनी हो, आरती की ज्योति को भुज में समेटे, मैं तुम्हारी ओर अपलक देखता एकांत मन से, रूप के उद्गम अगम का भेद गुनता हूँ। सांस में सौरभ तुम्हारे वर्ण में गायन भरा है, सींचता हूँ प्राण को इस गंध की भीनी लहर से, और अंगों की विचियों से एक होकर मैं तुम्हारे रंग का संगीत सुनता हूँ। और फिर यह सोचने लगता कहाँ किस लोक में हूँ, कौन है यह वन सघन हरियालियों का, झूमते फूलों लचकती डालियों का, कौन है यह देश जिसकी स्वामिनी मुझको निरंतर वारुणी की धार से नहला रही है, कौन है यह जग समेटे अंक में ज्वालामुखी को चांदनी चुमकार कर बहला रही है। कौमुदी के सुनहरे जाल का बल तोलता हूँ, एक पल उड्डीन होने पर खोलता हूँ, पर प्रभंजन मत है इस भांति रस आमोद में, उड़ न सकता लौट गिरता है कुसुम की गोद में। टूटता तोरे नहीं यह किसलयों का दाम, फूलों की लड़ी जो बंध गई खुलती नहीं है। कामनाओं के झकोरे रोकते हैं राह मेरी, खींच लेती है तृषा पीछे पकड़ कर बाह मेरी, किंतु सा उद्दाम अपरंपार मेरा बल कहाँ है, गुंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। यह शिला सा वक्ष, ये चट्टान सी मेरी भुजाएं, सूर्य के आलोक से दीपित समुन्नत भाल, मेरे प्राण का सागर अगम उत्ताल उच्छल है। सामने टिकते नहीं वनराज पर्वत डोलते हैं, कांपता है कुंडली मारे समय का व्याल, मेरी बाह में मारुत गरुड़ गजराज का बल है। मर्त्य मानव की विजय का तूर्य हूँ मैं, उर्वशी अपने समय का सूर्य हूँ मैं। अंधतम के भाल पर पावक जलाता हूँ, बादलों के शीश पर स्यंदन चलाता हूँ, पर न जाने बात क्या है, इंद्र का आयुध पुरुष जो झेल सकता है, सिंह से बाहें मिलाकर खेल सकता है। फूल के आगे वही असहाय हो जाता, शक्ति के रहते हुए निरुपाय हो जाता। विद हो जाता सहज बंकिम नयन के बाण से, जीत लेती रूपसी नारी उसे मुस्कान से। मैं तुम्हारे बाण का बिंधा हुआ खग, वक्ष पर धर शीस मरना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे हाथ का लीला कमल हूँ, प्राण के सर में उतरना चाहता हूँ। कौन कहता है तुम्हें मैं छोड़कर आकाश में विचरण करूँगा, बाहुएं के इस वलय में गात्र की बंदी नहीं है। वक्ष के इस तल्प पर सोती न केवल देह, मेरे व्यग्र व्याकुल प्राण भी विश्राम पाते हैं। मर्त्य नर को देवता कहना मृषा है, देवता शीतल मनुज अंगार है। देवताओं की नदी में ताप की लहरें न उठती, किंतु नर के रक्त में ज्वालामुखी हुंकारता है। घुर्नियाँ चिंगारियों की नाचती हैं, नाचते उड़कर दहन के खंड पत्तों से हवा में। मानवों का मन गले पिघले अनल की धार है। चाहिए देवत्व पर इस आग को धर दूं कहाँ पर, कामनाओं को विसर्जित व्योम में कर दूं कहाँ पर। वाणी का बेचैन यह रसकोश बोलो कौन लेगा, आग के बदले मुझे संतोष बोलो कौन देगा। फिर दिशाएं मौन, फिर उत्तर नहीं है, प्राण की चिर संगनी यह वाणी, इसको साथ लेकर भूमि से आकाश तक चलते रहो। मर्त्य नर का भाग्य, जब तक प्रेम की धारा न मिलती, आप अपनी आग में जलते रहो। एक ही आशा मरुस्थल की तपन में, ओ सजल कादम्बिनी सर पर तुम्हारी छाह है। एक ही सुख है उरस्थल से लगा हूँ, ग्रीव के नीचे तुम्हारी बाह है। इन प्रफुल्लित प्राण पुष्पों में मुझे शाश्वत शरण दो, गंध की इस लोक से बाहर न जाना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे रक्त के कान में समाकर प्रार्थना के गीत गाना चाहता हूँ।